नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना दोस्त के ड्यूटी की तरफ से। तो भाई 400 वाट का एम्पलीफायर है, 500 वाट का सबवूफर है, 8 इंची में साउंड टेस्टिंग सुना देते हैं। स्पीकर उल्टा रखा हुआ हमारा और कटरी यहाँ पड़ी हुई है, देखना भाई कैसे नाचती है। ठीक है, ट्रेबल बंद है और अभी तो भाई विदाउट हमारा जो सबवूफर सर्किट होता है उसके बिना चल रहा है। अभी तो खाली प्रीएम पे चल रहा है। चलाते हैं इसकी साउंड टेस्टिंग, सुनते हैं आपको। ठीक है, सुनाते हैं एक बार। इसको उल्टा करते हैं, ठीक है। बेस जब भी पता चलेगी क्या आ रही है। ये देख लो भाई बेस आप, इसको कहते हैं बिना इनक्लोजर के बेस। ये है बिना इनक्लोजर के बेस। जो लोग इनक्लोजर में लगा के बेस सुनाते हैं, बिना इनक्लोजर के बेस सुना रहे हैं आपको। ये देख लो।